कि ऐसी आवाज आपके गांव से उठे कि आपके आसपास के 10 गांव में ऐसा लहर बन जाए कि भैया हम तो 90% एक है, तो आपको देख के बाकी के गांव 90% हो जाए। बार बार मेरे से हर 2-4 दिन में पूछते रहते थे कि बेटा ऐसी कोई कसर नहीं रह जाए कि लोग यूं कहे कि बाप तो बढ़िया था, बेटे में कमी निकल गई, बेटा इस लायक नहीं रहा। एक बाप की 2 औलाद होती है, दोनों बच्चों को एक बाप बराबर संतुष्ट नहीं कर पाता है, गलतियां हो जाती हैं। मैं दूध का धुला नहीं हूँ, मैं भी इंसान हूँ आपकी तरह। वो ठीक है, एक बड़े परिवार में पला बड़ा होऊंगा, जन्मा होऊंगा, वो एक परिस्थिति थी, लेकिन हूँ आपकी तरह एक साधारण व्यक्ति। और ये भी नहीं कहता कि मुझसे गलतियां आगे नहीं होंगी, हो सकता है, हो संभव है, लेकिन मैं इस चीज की गारंटी जरूर जनता में देता हूँ जहां जाता हूँ, कि मैं इस चीज की गारंटी देता हूँ कि मेरी नीयत में कोई खोट नहीं रहेगा आपकी सेवा में।